अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह आप सिर्फ एक खुराक से खांसी पर काबू पा सकते हैं। ये वाला जो नुस्खा मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत ही पुराना और सदियों पुराना नुस्खा है। इससे काली खांसी का, बलगमी खांसी का, खुशक खांसी का, जितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी है उसका आप बहुत जल्द इलाज कर सकते हैं। और वो भी बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से। खुद घर में आप दवाई बनाएं, खुद सिरप बनाएं और इंशाल्लाह उसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा आपको। व्यूअर्स, लहसुन में ऐसी क्वालिटीज होती हैं जो कि खांसी को ख़त्म करने में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो हमने इसमें लेना है लहसुन के 3 जवे। उनको आपने अच्छी तरह से हल्के से किसी घी में आपने ब्लैक कर लेना है, बिल्कुल ब्लैक, बिल्कुल स्याह कर लेना है। व्यूअर्स, ये इसको आपने बिल्कुल ब्लैक करना है बिकॉज ये बहुत ही ज़बरदस्त दवाई बनेगी इससे। बिकॉज इसकी खासियत ऐसी होती है कि खांसी को बड़ी जल्दी कंट्रोल करता है और जितनी भी पुरानी खांसी हो ये इसके खाने से ख़त्म हो जाती है। और जब ये बिल्कुल इस तरह की स्याह फॉर्म में हो जाए तो इसको आप पाउडर फॉर्म में कर लेना है। व्यूवर, पहले ज़माने में लोग जब बहुत ज़्यादा खांसी होती थी तो वो बिल्कुल इसको जलाकर वैसे ही खा लेते थे। उस इससे ही उनको बहुत ज़्यादा फाका होता था। और अब हम लेंगे जिंजर। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा अदरक। तो अदरक को अब अच्छी तरह से मैं कद्दूकस कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको पीस सकते हैं या इसका पेस्ट बना सकते हैं, जिस तरह से भी आपको इजी लगे। हमने इसका रस लेना है, कम से कम 2 से 3 चम्मच इसका रस होना चाहिए, इतनी आपने जिंजर लेनी है। और जो हम इसका पेस्ट बनाएंगे इसमें हम साथ में ऐड करेंगे हनी। तो जिंजर जो है ये खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। ये खांसी को बहुत जल्दी कंट्रोल करती है, गले को रिलीफ देती है और ये स्टमक के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। और वैसे भी अदरक को आप अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया करें, क्योंकि जो भी वायु बाधित वाली मर्ज़ें होती हैं, लग जाती हैं, तो उससे बहुत ही जल्दी रिलीफ मिलता है। अब कोई भी आप एयर टाइट कंटेनर ले लें, लेकिन बोतल ग्लास की होनी चाहिए, शीशे की बोतल होनी चाहिए। व्यूअर्स, ये जो आज मैं आपको सिरप बता रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। माशाल्लाह से इसका इतनी जल्दी इफेक्ट होता है, इतनी जल्दी आराम आता है, आप हैरान रह जाएंगे। बहुत ही इसका अच्छा रिजल्ट है। और इस सिरप को पीने के बाद मेरा नहीं ख्याल किसी और किस्म की दवाई की ज़रूरत पड़ेगी। बिकॉज एक तो ये बिल्कुल ऑर्गेनिक है और बिल्कुल नेचुरल। अब आपने इसमें छोटी जो मक्खी होती है उसका शहद ले लेना है। तो बिल्कुल प्योर ऑर्गेनिक हनी होना चाहिए। अगर आपको छोटी मक्खी का शहद नहीं मिल रहा तो आप बड़ी का भी ले सकते हैं, लेकिन प्योर ऑर्गेनिक हनी ही आपने इसमें यूज़ करना है। तो अदरवाइज़ आपको उतना फाका नहीं होगा जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो अब मैंने इसमें ऑर्गेनिक प्योर हनी ऐड कर दिया है। अब हम इसमें अपने बाकी के इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अदरक का जूस। ठीक है, ये कम से कम 2 चम्मच होगा। तो ये जो हनी है ये कम से कम 6 से 7 चम्मच या 8 चम्मच है। बिकॉज ये मैंने मैक्सिमम 3 दिनों की दवाई बनाई है। अब आप इसमें 2 चुटकी जो हमने लहसुन था उसको हमने बिल्कुल ब्लैक पाउडर फॉर्म में कर लिया था वो डाल देंगे। आप इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम। अब आप ये मत समझिएगा कि ये आपको खाने में बहुत अजीब लगेगा, बिल्कुल भी नहीं लगेगा। बहुत ही इसका टेस्टी और मज़े का फ्लेवर होता है। बल्कि जब खांसी होती है आप कफ में इसको पियेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा और खाने में भी बहुत मज़े का लगता है। तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही ऑर्गेनिक ये हमारा होममेड नेचुरल सिरप रेडी हो गया है, जो कि कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये हर किस्म की खांसी के लिए बहुत बेनिफिशियल है, बच्चों के लिए बहुत बेनिफिशियल है। जितनी भी पुरानी खांसी हो, जितनी भी पुरानी खांसी हो, काली खांसी हो, बलगमी खांसी हो, खुशक खांसी हो, सीने की जकड़न हो, तो आप इस सिरप को कम से कम दिन में 3 दफ़ा ज़रूर मरीज़ को यूज़ करवाएं। इंशाल्लाह बहुत ही जल्दी आपको फ़ायदा होगा। अब हमने इसमें एक और चीज़ ऐड करनी है, वो है काली मिर्च। ये भी खांसी को रोकने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होती है। इसको हनी में ऐड करके यूज़ किया जाता है। इसमें कम से कम 2 चम्मच आपने काली मिर्च ऐड करनी है। बिकॉज हनी 7 से 8 चम्मच है, मैक्सिमम इतना है हनी। तो इसमें हमने 2 चुटकी डाल दिया लहसुन का जो हमने पाउडर बनाया था वो। और 2 चम्मच इसमें है अदरक का जूस। एंड व्यूवर्स, ये वाला सिरप इतना बेनिफिशियल है, ये बड़ों के लिए ही नहीं, ये बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इंशाल्लाह बच्चों को खांसी का भी फौरी आराम आ जाएगा। आपने क्या करना है, बच्चों को फुल चम्मच नहीं देना, बच्चों को आपने इसका चम्मच का तीसरा हिस्सा देना है। या जो छोटे बच्चे उनको बस थोड़ा सा चटा ही देंगे तो इंशाल्लाह उसी से ही बच्चे सही हो जाएंगे। तो आपको किसी किस्म की मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म की कोई और खांसी की दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसको बनाकर स्टोर कर लेंगे तो आप इसको मैक्सिमम महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। और आपने इसको फ्रिज में ही रखना है, बाहर नहीं रखना। हो सकता है बाहर ये ख़राब हो जाए या इसमें चूंटियाँ वगैरह आ जाएँ। तो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बेनिफिशियल ये आपका होममेड सिरप रेडी है, जो कि कफ के लिए, कोल्ड के लिए, सीने की जकड़न के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। और ये बहुत ही पुराना और बहुत ही आजमुदा और आजमाया हुआ नुस्खा है।
बल्कि अब विंटर्स हैं तो विंटर्स में आप इसको बनाकर स्टोर कर लें। जब भी बच्चे की या किसी बड़े की तबीयत ख़राब हो तो आप उसको फौरी यही होममेड कफ सिरप पिलाएं, तो इंशाल्लाह फौरी मरीज़ सही हो जाएगा। तो व्यूवर्स, आई होप आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें। इस तरह से आपको हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अल्लाह हाफिज़।